खबर उत्तर प्रदेश के भदोही से सामने आई है, जहां पर लगातार 3 दिनों तक हुई हल्की बारिश और सूर्यदेव के दर्शन नहीं होने से बीमारियां बढ़ गईं। मौसम में बदलाव के चलते सर्दी, खांसी, बुखार और डायरिया के मरीज बढ़े हैं। महाराजा चेत सिंह जिला अस्पताल में इलाज के लिए बुधवार को 450 मरीज पहुंचे। जिले में मौसम में बदलाव के साथ ही लोग बीमारियों की गिरफ्त में आने लगे हैं। गर्मी, दूषित खान पान, पेय पदार्थ, पानी के असर से उल्टी, दस्त, डायरिया के बीमार अस्पताल पहुंचना शुरू कर चुके हैं। डॉक्टर ने बदलते मौसम में खान पान से लेकर तेज धूप और गर्मी में एहतियात बरतने की सलाह दी है। समय से पहले मानसून आ जाने से गर्मी में थोड़ा राहत तो जरूर मिला, लेकिन खांसी, बुखार, उल्टी, दस्त, डायरिया के मरीज अचानक से बढ़ गए। बता दें कि जिला अस्पताल समेत जिला अस्पतालों में मरीजों की संख्या बढ़ गई है। बुधवार को रामकपुरा निवासी सुनील उपाध्याय, शिवरामपुर निवासी प्रियंका, देवनाथपुर निवासी निर्जला सहित कई ऐसे लोग महाराजा चेत सिंह जिला अस्पताल में डायरिया, खांसी, बुखार का इलाज कराने पहुंचे थे। महाराजा चेत सिंह जिला अस्पताल में 435 ओपीडी रही, जबकि 15 इमरजेंसी रहा। और इन्हीं सबको देखते हुए वीएन न्यूज लाइव ने डॉक्टर अतुल श्रीवास्तव, जो कि चेस्ट फिजिशियन अधीक्षक हैं, और डॉक्टर प्रदीप कुमार सिंह, जो इमरजेंसी मेडिकल ऑफिसर हैं, उनसे बातचीत की। क्या कुछ उन्होंने कहा, आइए सुनते हैं। डॉक्टर अतुल कुमार श्रीवास्तव, चेस्ट फिजिशियन, महाराजा चेत सिंह जिला चिकित्सालय ज्ञानपुर भदोही। देखिए, मानसून लगभग स्टार्ट हो चुका है। बीमारी गर्मी और बरसात के बीच में बहुत सारे ऐसे जीवाणु हैं या कवक हैं जो पनपते रहते हैं। क्योंकि कोविड का माहौल थोड़ा सा बहुत हल्का हो गया, देखने को मिल भी रहा है, केसेस कम मिल रहा है। ऐसे मौसम में खासकर उन सतहों पर मच्छर की लार्वा अपना अंडा देते हैं जहाँ पे पानी स्टेबल होता है, रुका हुआ होता है। घर के आसपास जो नाले हैं, जो गड्ढे हैं, उनमें मच्छर की लार्वा के पनपने की स्थिति ज़्यादा होती है। या लोग कूलर यूज़ करते हैं, तारों में पानी चेंज नहीं करते, उसमें भी मच्छर का प्रकोप देखा जाता है, लार्वा पनपने में। तो पहली बात तो इन मच्छरों से होने वाली बीमारियों, मलेरिया, फाइलेरिया, डेंगू, मोस्ट कॉमन जो इस सीजन में देखने को मिलती है। साफ सफाई न रखने की वजह से कई बार आम जनमानस को डायरिया, डिसेंट्री का भी सामना करना पड़ता है, उससे वो परेशान होते हैं। तो साफ सफाई का विशेष ध्यान दें। हमने हमेशा ये बात किया कि हमेशा इम्यूनिटी को बिल्डअप करते रहना चाहिए, चाहे जो भी बीमारी हो। कि आपकी इम्यूनिटी अगर कमज़ोर है तो आपको तरह तरह की बीमारियों का संक्रमण होता रहेगा। मैं डॉक्टर प्रदीप कुमार सिंह, इमरजेंसी मेडिकल अफसर, जिला अस्पताल ज्ञानपुर भदोही में पोस्टेड हूँ। सर, बदलते मौसम को लेकर सर कितने मरीज अब यहाँ पे सर आ रहे हैं? इसमें बदलते मौसम में, चूँकि इसमें गर्मी और बरसात के बीच का मौसम में उमस भरा है, इसमें सबसे टट्टी उल्टी के मरीज सबसे ज़्यादा आ रहे हैं। रोज़ लगभग 25 से 30 मरीज भर्ती किए जा रहे हैं। सर, खान पान को लेकर सर खान पान का बस ये है कि बाहर की चीज़ें न खाएँ, बासी खाना न खाएँ, हल्का खाना खाएँ, इजली आसानी से पचने वाला खाएँ, पानी अधिक से अधिक पिएँ, धूप से आके अचानक ठंडा पानी का सेवन न करें। सर, क्या जनपद वासियों को सर क्या संदेश देंगे इस बदलते मौसम को लेकर? हम यही देंगे, ये बदलता मौसम है, इस समय छोटे बच्चों को भी डायरिया, वोमिटिंग की समस्या बढ़ गई है, आम आदमी को भी बढ़ गई है, बच्चों को खांसी की समस्या बढ़ गई है। अचानक मौसम परिवर्तन से दिक्कत आता है, इसलिए बच्चों को या खुद भी साफ और सादा खाना खाएँ, आसानी से पचने वाला खाना खाएँ, बासी खाने का सेवन न करें। भदोही से ब्यूरो रिपोर्ट, नितेश श्रीवास्तव।